لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن يا أيها النبي قل لأزواجك وإن أزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتكن وسرحكن سراحا جميلا وَإِن كُنتُنَّ تُرِدْنَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَالدَّارَ الْآخِرَةَ فَإِنَّ اللَّهَ أَعَدَّ لِلْمُحْسِنَاتِ مِنْكُنَّ أَجْرًا عَظِيمًا يَا نِسَاءَ النَّبِيِّ مَنْ يَأْتِهِ مِنْكُنَّ فاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ان الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا رسول الله
صحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين وعلى آلك وصحابك يا رحمة للعالمين حمد و صلاة و بعد نہایت ہی ادب و احترام دوست بزرگوں قابل قدر معاون بہنوں عزیز بچوں ماشاءاللہ رمضان شریف دا اج پہلا عشرہ مکمل ہو رہا ہے رمضان شریف کی اج 10 تاریخ ہو گئی ہے تو یہ مہینہ اپنی منزل دی طرف رواں تمام اس مہینے دے اندر بڑے عظیم واقعات پیش آئے جنہاں وچوں اج دی تاریخ دے حوالے نال ام المومنین حضرت سیدہ طیبہ طاہرہ حضرت خدیجہ کبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا انہاں دا یومِ وصال تو چاند گھڑیاں انہاں دا ذکر کراں گے دعائے کہ اللہ تعالیٰ صحیح صحیح بیان کر کے عمل دی توفیق عطا فرمائے ازواج رسول دا بہت بڑا مقام او خوش نصیب بیبیاں جنہاں دی شادی نبیاں دے سلطان دے نال ہوئی نبیاں دے امام دے نال ہوئی رب دے محبوب نال ہوئی کائنات دے اندر کوئی بھی عورت انہاں دے مقابلے دی نہیں ہے انہوں نے کہنے ہیں ام المومنین النبی اولا بالمومنین من انفسهم و ازواجہ امہاتہم رب العالمین فرما رہا وا کہ میرے نبی دیاں بیویاں مومنہ دیاں ماماں نے تو ایک کائنات دے اندر عزت شان وقار مرتبہ اسی عورت نو حاصل ہے جدا نکاح نبیاں دے سلطان نال ہویا شان اہل بیت قرآن کریم خود بیان فرما دیا سورۃ احزاب 21 سپارہ اتھے ختم ہو رہا ہے چند دیتا ہے ادھر آ چند دیتا اگلے پاسے نہیں یہ جو بندہ مضمون پڑھتا ہے نا تو پتہ لگتا کہ اہل بیت دی شان کی ہے تو اپنے عنوان دے حوالے نال اتھوں بات شروع کرنے ہاں تاکہ قرآن کریم جس انداز دے نال شان اہل بیت بیان کیتی ہے سمجھ آ جائے کہ اہل بیت دی شان کنی کو بلند آ کیونکہ اللہ تعالیٰ خود جس مضمون نو بیان کرے گا تسی اندازہ خود کرو بھائی کتنی کی الگ گل ہوئے گی تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایھا النبی قل ازواجک و ان کنتن تدرن الحیات الدنیا و زینتها فتعالین متکن و سرحکن سراحا جمیلا اے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ازواج محترمہ سے فرما دیں گے اگر تم دنیا اور اس کی زینت آرائش کی خواہش مند ہو تو آؤ میں تمہیں معلومات دے دوں تمہیں حسن سلوک کے ساتھ رخصت کر دوں یہ انہاں دنوں دی گل آ جنہاں دنوں دے اندر مال غنیمت آنا شروع ہو گیا سی امام الانبیاء نے اس دنیا دی زینت زبائے انہوں پسند نہیں کیتا اور ماحول ادھاں دا چل رہا وا گھر دے حالات ادھاں دے چل رہے نے اللہ دے محبوب دے کہ ایک دن کھادا جاندا تے کئی کئی دن تک آگ ہی نہیں بلدی تو بیبیاں نے ایک دن کٹھیاں ہو کے نا عرض کیتی یا رسول اللہ ساڈے واسطے بھی ہن اچھے کھانے چاہیے نے اچھے کپڑے چاہیے اسی تہاڈی بیویاں ساڈا بھی حق آ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اجے بولے نہیں اللہ قرآن بیان فرما دیا کہ نبی دیو بیویوں اگر تینو دنیا دی زینت چاہی دیئے دنیا دا مال و متاع چاہی دا وا تو میرے نبی نے تینا نو قبول ہی نہیں کیتا
लिहाजा तुम सादगी दे नाल रहना पेगा। जिथों तक मेरा नबी रखे उत्थे तक रहना, इस तो ज़्यादा कदम नहीं उठाना। अगर तुम दुनिया चाहिए आ तो फिर मेरे नबी का साथ नहीं मिलेगा। यह हुण तुहाडी मर्जी है, तुसी फैसला कर लो। जदों आयत करीमा नाजल हुई ना, अगली गल वैन कुन तुन्ना तुरिदन अल्लाह व रसूलहु, अगर तुसी चाहनियां हो अल्लाह का साथ मिले, उहदे रसूल का साथ मिले, आखरत मिल जाए, वद्दारुल आखिरात फा इन्नल्लाह अद्दालिल मुहसिनाति मिनकुन्ना अजरन अज़ीमा, तो आखरत के अंदर अल्लाह ने नेकां लोगों वास्ते बहुत ही अच्छा अजर रखिया। या निसा अन्नबी मैयाति मिनकुन्ना बिफाहिशातिन मुबय्यनातिन बय्यनातिन दा अफलाहल अज़ाबु दीफ़ैन वकाना ज़ालिका अलल्लाह यसीरा। फरमाया कि नबी दियो बीवियों, अगर तुहाडे चो ज़ाहरी तौर पर किसी ने मायशत की, यानी गुनाह का इतकाब किया, तो फिर याद रखियो तुहाडे वास्ते अजाब भी दूना ही होएगा। इसलिए कि तुसी आम औरतां नहीं, और अगर तुसी नेक अमल करोगे तो तुहाडे वास्ते अजर भी डबल होएगा। وَمَن يَقْنُتْ مِنْكُنَّ لِلَّهِ وَرَسُولِهِ وَتَعْمَلْ صَالِحًا نُؤْتِهَا أَجْرَهَا مَرَّتَيْنِ وَأَعْتَدْنَا لَهَا رِزْقًا كَرِيمًا। ਤੁਹਾਡੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜੋ ਵੀ ਅੱਲਾਹ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਰਸੂਲ ਦੀ ਇਤਾਤ ਕਰਨਗੀਆਂ, ਨੇਕ ਅਮਲ ਕਰਦੇ ਰਹਿਣਗੀਆਂ, ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਅਜਰ ਡਬਲ ਹੋਏਗਾ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲੋਂ। ਸਿਰ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੀ ਨਿਸਬਤ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਅਜਰ ਡਬਲ ਰੱਖਿਆ ਹੋਇਆ। अगली गल सुनो कैसी मजे वाली है। या निसा अन्नबी लस्तुन्ना काहदि मिनन निसाई इनता कई तुन्ना फला तखदाना बिल कौलि फयतबा अल्लज़ी फी कल्बिही मरदं व कुलना कौलम मरूफा। ए नबी दियो बीवियो, तुसी आम औरतां दी तरह नहीं है, तुहाडा एक मुकाम आ। और फरमाया पुर वकार तरीके ना रहो, अगर कोई गैर महरम बंदा तेरे नाल बात करे तो पुर वकार तरीके ना दा जवाब देना वा, नरम लहजा इख्तियार नहीं करना, ताकि कोई बात करने वाला गलत सोच ना बना ले। वकरना फी बयूत कुन्ना वाला तबर रजना तबर जाहिलियत उला बाकी मिसालात व आति ज़कात व आति अल्लाह व रसूला। अपने घर के अंदर ठहरियां रहो, जीनत करके जिदा दौरे जाहली दी औरतां बाहर निकल दियां, सिर ऐसा नहीं करना। नमाज कायम करो, जकात अदा करो, अल्लाह का हुक्म मनो, रसूल का हुक्म मनो। इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अनकुमुर रिजसा अहलल बैती व युताहिरकुम तत्हीरा। अल्लाह ते ऐ चांदा वा, ए नबी दियो घर वालियो, अल्लाह ताला तुहानू हर नजासत तो पाक ते सुथरियां कर दे। यानी पिछे किनिया आयत आ गई, तकरीबन 7 आयत ने इस जगह पर आई। अल्लाह ताला इमाम उल अंबिया दी अज़वाज़े मुताहरात नूं हदायत दे रहा कि तुसी बात करनी है किस तरीके नाल, अगर बाहर आना पे तो पर्दे की सूरत दे नाल, अगर दुनिया की जिंदगी चाहिए है तो फिर नबी का साथ नहीं मिलेगा। इमाम उल अंबिया ने जो आयत करीमा नाजिल हुई ना, तो सब तो पहले हज़रत आयशा नाल बात की। आयशा सुनो अल्लाह का कुरान की कहता वा, अल्लाह का की हुक्म, जरा दसो कि तुने अल्लाह नू चांदियां जे, अल्लाह के रसूल नू चांदियां जे, या दुनिया। फैसला जल्दी ना करना, अपने बाप नाल मशवरा कर लो। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सदीका ने अर्ज़ की, आका मैं पूछने की कैसी जरूरत है, मैं अल्लाह नूं चाहनी हाँ, अल्लाह के रसूल नूं चाहनी हाँ, मैनू दुनिया की कोई जरूरत नहीं, मैनू आखरत की जरूरत है, मैनू अल्लाह की जरूरत, अल्लाह के रसूल की जरूरत है। तो अल्लाह ताला ने आखरत जिहड़ा इनाम, इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अनकुमुर रिजसा अहलल बैती व युताहिरकुम तत्हीरा। अल्लाह ने फरमाया नबी दियो घर वालियो, अल्लाह ताला चाहता ही है वा कि तुहानू पाक ते सुथरियां कर दे।
नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी सारियां बीबियां पाक आ, तैयबा, ताहिरा, इन्हां दी पाकी दा जिक्र कुरान कर रहा वा। तो मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इलाने नबूवत तो पहले जो जवानी का आगाज होंदा है ना, तकरीबन 24 साल 25 साल की उम्र शुरू होने वाली है, तो हर बंदा चाहता कि मैं कोई कारोबार शुरू करा ताकि जी अगली जिंदगी शुरू होनी है और तो पहले कुछ मामला कारोबारी सूरत हाल सही हो जानी चाहिए है। तो अरब के लोग जड़े ने ना, इन्हों का कारोबार तजारत आ, कारोबार माल इतने खरीदना, अगले मुल्क लैके जाना, उतों का खरीद के इतने लिया के फरोख्त करना, क्योंकि काबा मक्का तुल्ला जिस जगह पर है ना, इस जगह पर कोई होर कारोबार नहीं चलता, जमीन पथरीली आ, तजारत ही आ बेहतर जड़ा अमल किया जाता। तो अरब के लोग मक्के दे रहन वाले खास तौर पर इन्हों का कारोबार तजारत का सी, अपना पेशा इन्हों का वो चल रहा। गर्मी के अंदर एक काफिला जाता सी, एक सर्दी के अंदर काफिला जाता सी। मक्के वाले लोग अपना माल इहदे अंदर शामिल करते हैं, खरीदो फरोख्त करते हैं, बाकी साल इस तरह सुकून नाल ही गुजर जाता सी, कोई परेशानी नहीं सी आती। इमाम अल-अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम की उम्र मुबारक 25 साल के करीब होने वाली है, और अरब के अंदर जो कैद पैदा होंदा सी ना, बारिशां रुक जांदियां सन ते बड़ी अजीब सूरत हाल बन जाती सी, बहुत तकलीफ बन जाती सी, लोगों नूं खाना पीना मुश्किल हो जाता सी जदों बारिशां रुकदियां सन। तो काफिला तैयारी कर रहा मुल्क शाम की तरफ तजारत वास्ते जाण लई। मक्के दी इक अजीम औरत जिहदा नां सैयदा तैयबा ताहिरा खतीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अनहा, अल्लाह दी कुदरत देखो कैसी बेनियाज आ, कि ए मक्के दी वह अजीम औरत आ जिहड़ी बड़ी मालदार आ, हत्ता के सीरत निगार लिखते ने कि पूरे मक्के दा माल एक सैड ते कीता जावे तो सईदा खतीजतुल कुबरा दा फिर भी मुकाबला नहीं, फिर भी उहदे बराबर ते नहीं आंदे माल दे विच। मगर अल्लाह की कुदरत देखो, 2 वरां शादी हुई, दोनों यार बेवा हो गई, शौहर की वफा ना हुई, पहली शादी हुई शौहर फौत हो गया, फिर शादी की शौहर फिर फौत हो गया, बजाते खुद अल्लाह ने हर खूबी अता की है, माल अता किया वा, हुसनो जमाल अता किया वा, बात करने अंदर बड़ा पुरवकार शख्सियत अल्लाह ने अता की आ, मगर ये जड़ा दुनिया का साथ शौहर का वा ना होना है भी बड़ी एक अजीब गल आ। काफिले की तैयारी हो रही है और सईदा खतीजतुल कुबरा लोग ताहिरा के नाँ ते पुकारते सन, अजीम बीबी। हुण मक्के का काफिला तैयार हो रहा है सफर जाने वास्ते माल लैके, खतीजतुल कुबरा चाहदियां ने कोई ऐसा बंदा मिले जिहड़ा बाएतमाद होवे, जिहदे हवाले मैं अपना समान करा, खरीदो फरोख्त करके आवे और सही मैनू आण के रिपोर्ट दिती जाए कि रिपोर्ट माल कैसा रहा, कारोबार कैसा रहा, और मैं उन्हूं इस मुनाफे विच्चों हिस्सा भी देवांगी। ये बात जदों हजूर सलातो सलाम तक पहुँची ना, तो अबू तालिब जो हजूर के चाचा ने कहन लगे, मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तैनू पता ना कि माल जा रहा वा तजारत वास्ते, खतीजा भी अपना माल भेजना चाहती आ, मेरी अर्ज़ आ कि अगर तुसी मन लवो इस काफले अंदर अंदर शामिल हो के तुसी भी तजारत वास्ते मुल्क शाम जाओ, हो सकता अल्लाह ताला तुहाडे सदके कोई रुजगार का बहाना बना देवे।
इमामुल अंबिया अलैहि सलातु वस्सलाम फरमांदे ने चाचा मैं जान वास्ते तैयार हाँ मगर खतीजा नूं मैं खुद जाके नहीं कहांगा। अगर खतीजा अपना पैगाम दे के मैनू भेज के तैयार कर लैंदियां ने मैं तैयार हाँ। खतीजा तई बात पहुँच जाती है। खतीजा कहन लगियां मैनू ते अगे इदां दा नौजवान चाहीदा वा जिहड़ा साधक भी होवे अमीन भी होवे दयानदारी दे जिहदे लोग खबरां देंदे होण। इन्ना हसीनो जमील अगर मुहम्मद मेरा माल लैके जाएगा। अबू तालिब नूं कहंदियां ने मैं लोगां नालों उहनूं मुनाफा ज़्यादा देण वास्ते तैयार हाँ। मैनू पता वा मेरा माल जड़ा महफूज होवेगा। माल दे अंदर को ख्यानत नहीं होवेगी को गलत बात नहीं मैं सुनने वास्ते मिलेगी। आख्या फिर मुहम्मद तैयार हो जावो। सारे लोग तैयार हो जाते ने। ओ दिन जिस दिन काफिले ने चलना वं अपने अपने अजीजो कारब जड़े सन काफिले नूं अलविदा कहण वास्ते मक्के तो बाहर कट्ठे हो जाते ने। ऊंटा ते समान लद दिता जांदा वा। सईदा खतीजा तुल कबरा अपना गुलाम जिहदा नाम मैसरा वं मैसरा कई दफा मुल्के शाम दे सफर कर चुकिया वं। इहनूं पता वा मुश्किलां किन्नियां आंदियां ने परेशानियां किन्नियां आंदियां ने रस्ते दे अंदर कैसे कैसे मसले बनते ने। क्या मैसरा गल सुनो ये मुहम्मद मक्के तो पहली बार बाहर जा रहे ने। इन्हां दा सरपरस्त भी कोई नहीं। ये मैं त्याडे नगरानी दे अंदर भेज रही हाँ। जदों काफिला मक्के तो बाहर निकलेगा महार मुहम्मद दे हथ विच होवेंगे। काफले दा सरबराह मैं इन्हां नूं बना रही हाँ। मैसरा जदों थोड़ा जा काफला अगे निकल जाएगा तेरे वास्ते मैं वसीयत करके भेज रही हाँ। मुहम्मद सवारी ते होवेगा महार तेरे हथ विच होवेगी। आख्या बीबी ठीक आ जो तुहाडा हुक्म काफिला चल पैंदा वा। अलविदा कहंदे ने लोग अपने प्यारियां नूं क्योंकि उह दौर आ जदों कोई पता नहीं सफ़र जाण वाला कदों वापस आवेगा किस हाल दे अंदर होवेगा सफ़र दियां मुसीबतां बर्दाश्त करदा होया दूसरे मुल्क दे अंदर जाना वा। मैसरा एक गल होर सुन लै अपने ज़हन दे अंदर बिठा लां रस्ते दियां गल्लां नोट करनियां ने उस जगह दे मामला नूं तवज्जो नाल देखणा वा और जो भी रस्ते दे अंदर पेश आवे मुल्के शाम दे अंदर पेश आवे कली कली गल नोट करनी है वापस आण के मैनू दसना। आख्या बीबी ठीक आ काफिला चल पैंदा वा आस्ता आस्ता सफ़र करदा करदा मुल्के शाम तरफ जा रहा वा। कई महीनों के रस्ते तय करने तो बाद मुल्के शाम के करीब जदों काफिला जा रहा वा रस्ते दे अंदर एक जगह पर गिरजा घर आता वा। इस जगह पर काफिला रुकता वा। इमामुल अंबिया भी एक दरख्त के थले जाके थोड़ी देर वास्ते बैठ जाते ने। उस गिरजे घर का पादरी जड़ा वा बजुर्ग आदमी है सियानी उम्र का वा कई साल तो बैठा होया वा अल्लाह की इबादत लगा होया वा अल्लाह दे जिक्र विच लगा होया वा। लोग इंतजार करते ने ए बाबा जी कदों बाहर आणगे कदों मुलाकात होवेगी कदों इन्हां दी ज़ियारत होवेगी मगर बाबा परवाह ही नहीं करदा किसी बंदे का ख्याल नहीं करदा। अज पहला दिन आ अपने गुजरे विचों बाहर आंदा वा अपने मकान विचों बाहर आंदा वा आण के काफले वालिया नूं तकना शुरू कर देंदा वा। लोग हैरान हो जाते ने बाबा जी कई दफा इंदी गुजरे हम इंदी जाइदा भी ये वापस आईदा भी ये असी इंतजार विच रहने सा काश त्याडी मुलाकात हो जावे अल्लाह दे नेक बंदे हो त्याडी ज़ियारत हो जावे मगर तुसी तवज्जो नहीं करदे वजह की है। इस जगह ते बैठिया कई साल गुजर गए ने बाबा जी कहन लगे दे अंदर शक कोई नहीं मैनू कई साल गुजर गए ने पर तैनू पता नहीं मैं बैठा क्यों वा इंतजार किस गल दा वा। सुन लवो अज जिहड़ा दिन आया वा इहदी खातर कई साल गुजार छड़े ने तैनू पता नहीं अ देखो मेरे हाथ दे अंदर अल्लाह दी किताब तो रायता इहदे अंदर आखरू जमान नबी दियां अल्लाह ताला ने सारियां निशानियां बयान कीतियां ने उन्हां दा हुलिया बयान कीता वा उन्हां दे सफर दा जिक्र कीता वा मेरी किताब दसदी है
अज उस नबी ने इस काफले दे अंदर शामिल हो के मुल्के शाम जाना वा। मैं इंतजार करता सी या ला कदों वेला आवेगा तेरे महबूब की मुलाकात होवेगी। काफले वाले गली बाकी गल्लां बाद च करांगे। अज दा खाना तुसां मेरे को खाना। मैं तुहाडी दावत करना सारे काफले वालियां दी। अच्छा जाके खाने दी तैयारी शुरू हो जांदी है। खाना तैयार हो गया। पैगाम आंदा आ भई खाना आण के खावो। दस्तरखान लग जांदा वा। बड़ा अच्छा इंतजाम किया जांदा है। खाने रख दिते जांदे ने। एक खसूसी नशिश तैयार की गई है। काफले वाले हो सारे बैठ जावो जिन्नी देर तक मैं इजाजत नहीं दवांगा खाना शुरू नहीं करना। सारे काफले वाले बैठे हुए ने खाना अगे रखे होया वा। वो बंदा राहब फिर आ जांदा वा। अपनी किताब उठाई हुई है। कल्ले कल्ले बंदे नू तकदा वा। कल्ले कल्ले बंदे नू देखदा वा। सारियां नू देखण तो बाद आखिर ते सवाल करदा वा। काफले वालियो जरा दसो तुहाडे नाल को बंदा आया होवे जिहड़ा इत्थे ना आया होवे पिछे समान दे कोल मौजूद होवे। उन्हें आख्या हाँ साडा इक नौजवान काफले दे नाल आया मक्क्यों उस समान दे कोल बैठा होया वा। असीं उहदी इमानत दयानत दी वजह तों सारा काफला उहदे सपुरद करके आए हां। समान बड़ा कीमती है। इस वास्ते वह नौजवान की दयानत इमानत ते सानू एतमाद आ। इस वजह तो नू काफले नू असीं उस जवान दे हवाले करके आए हां। समान उन्हां दे सपुरद करके आए हां। जदों इन्नी बात हुंदी है वह पादरी साहब जिहड़े सन राहब जिहड़ा सी वह नेक अल्लाह दा वली जिहड़ा सी कहण लगा ओए पागलो तैनू की पता होवे अज दा इहतमाम मैं कीता ही उहदे वास्ते आ। जल्दी करो अगर उहने नहीं आना ते फिर तुहाडी भी कोई जरूरत नहीं। जाओ तुसीं भी चले जाओ। ओए तुहानू इन्ने साल हो गए इहदी लंघदिआं कदी मैं तुहाडे वल तकिया होवे कदी अपना मैं दरवाजा ही खोलिया होवे। उन्हें कहा नहीं बाबा जी इस गल ते असीं आप बड़े परेशान सी। अज तुसीं खुद ही बाहर कमरे च आए वजह की आ। देखो ना जरा मिसाल आ गल नूं समझाउण वास्ते। शादी बरात जो आई आ इंतजाम किया वा बरात सारी आ गई आ मगर दूल्हा नहीं आया। जिस लड़के की शादी आ बजाते खुद वह नहीं आया तो बाकिया भी किसी ने बहाना हम कहना जाओ चले जाओ। अगर लाड़े नहीं नहीं आना तो ताकि कहदी जरूरत हो। और राहब कहन लगा तो नहीं पता मैं सुस महबूब की खातर इतने डेरा लाया होया वा। इंतजार करद्या करद्या आ टाइम आ गया वा। हर वेले तवज्जो उन्हां वल रहिंदी है। जरा देखो ना किसी बंदे नूं इंतजार होवे वो खाना भी खा रहा होवे ते ध्यान उहदा उधर ही हुंदा। वो को होर भी काम कर लगे ना ध्यान उहदा उधर ही आ जिद्दर इंतजार हो। ते इस बंदे ने को दो चार दिन इंतजार नहीं किया कई साल तक इंतजार किया वो आखिर बुढ़ापा आ गया वा इंतजार दे विच ही। आवी जा मेरे दिल भर जाने आवी जा मेरे दिल भर जाने आवी जा मेरे दिल भर जाने हुण आ जाओ हुणे आ जाओ दिखा जाओ दिखा जाओ अपनी शक्ल नूरानी आवी जा मेरे दिल भर जाने आवी जा मेरे दिल भर
जाने और रावित कुले पाके बैठारा विच कुले पाके बैठा तेरिया उडे काम ला के बैठा भी जा मेरे दिल बन जाने सुना है के आप हर आशक के घर तशरीफ लाते हैं मेरे घर में भी हो जाए चरा गया रसूल अल्लाह बर जाने आवे जा मेरे दिल बर जाने इमाम अल-अंबिया अलैहि सलातु व सलाम वल बंदा जांदा वम ए मुहम्मद जल्दी आवो त्याडी वजह तो सारा काफला रुकिया होया वा। हजूर गए ना जदों उस कमरे दे अंदर उस मकान दे अंदर और आहब ने किताब फड़ी हुई है और कभी किताब वाल देखता वा कभी मुस्तफा दे चेहरे वाल देखता वा सारिया निशानियां पूरी हो गई ए रसूल अल्लाह दे इलाने नबूवत तो 15 साल पहले की गल और उन्होंने लोगों की सोच का अंदाजा करो ना जो कहते 40 साल तो बाद नबूवत मिली सी निशानियां पूरी हो गई शख्सियत चेहरे की सारा जिसम का बनावट किताब के अंदर ने पढ़ लिया कि वो इदा का जिसम होएगा इदा का चेहरा होएगा इदा के वाल होंगे चेहरे के खद्दो खाल इदा के होंगे हर गल उन्हें पढ़ ली है उन्हें पूरी शख्सियत सामने नजर आने लग पाई कि वाकई ये अल्लाह के नबी ने ते नाले उन्हें कहा दूसरी निशानी जिस दरख्त थले बैठे से ना ईसा अलैहि सलातु व सलाम दस के गए सन कि इस दरख्त के थले सवाए नबी तो कोई नहीं बैठेगा ये अपने जेहन च रख लो और दूसरी गल जी अज पूरी हुई है ना ये दरख्त सुक चुकिया से एक मुहम्मद के बैठना दोबारा फिर हरा बरा हो गया वो वरना दरख्त खुश्क हो गया से सुक गया खत्म होने वाला से इंज कहला इमाम अल-अंबिया अलैहि सलातु व सलाम का मुल्के शाम की तरफ जाना अल्लाह दी निशानियां विचों इक निशानी पूरी होने वाली आ ये बंदा जड़ा वा नाले खिदमत करता वंग उदों ही मुस्तफा दा कलमा पढ़ लैंदा वंग कि मैं गवाही देना वा तुसी वाकई अल्लाह दे नबी हो जिस बंदे ने गवाही दे दिती वो उस वेले इस्लाम दे अंदर दाखिल हो गया इमाम अल-अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुल्के शाम दे अंदर चले जाते ने ओ मुल्के शाम जिस मुल्के शाम दे अंदर अल्लाह दे नबी यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम भी आए सन फर्क पता की है वह विकण वास्ते आए सन मुस्तफा विकण वास्ते नहीं बल्कि माल बेचण वास्ते आए ने मुल्के शाम की मंडी के अंदर मुस्तफा दाखिल होंदे ने ऊंटा का समान उतार लिया गया और मंडिया का जिदा हूँ एक टाइम है ना सुबह शुरू होना 12-1 बजे तक फिर मंडी बंद हो जाती है अक्सर टाइम यही चलते हैं जो पिछला टाइम हो गया मंडी बंद हो गई व्यापारी अपने अपने घर चले गए मैसरा कहते ने मैं बड़ा परेशान होया कि थोड़ा जहा असी पहले आ जाते तो आज का दिन भी साडा लग जाना सी लोग साडा माल वेंदे खरीदते कुछ ना कुछ सानू पले पै जांदा इमाम अल-अंबिया अलैहि सलातु व सलाम फरमाया मैसरा परेशान ना हो कि सोचदा वा लोग घरों चले गए ने कल तक इंतजार करना पवेगा फरमाया घबरा ना तू आवाज दे ओ मुल्के शाम दे लोगो सुन लवो मक्के तो काफिला आ गया माल लैके जड़े जड़े बंदे खरीदना चाहते ने जल्दी जल्दी पहुँच जावो
मैसरा कहंदे ने मैं बाहर मंडी तो आवाज़ देना वा, लोग अपने घरां नूं जांदे होए फिर वापस पलट पैंदे ने, मंडी दे अंदर उसे तरह ही गहमा गहमी शुरू हो जांदी है, माल खोल के रख्या होया वा, लोग माल पसंद करदे ने, खरीदी जा रहे ने, खरीदो फरोख्त शुरू हो जांदी है, मगर अजीब सूरत हाल लोग माल वल तवज्जो कम करदे ने, माल वाले वल तवज्जो ज़्यादा करदे ने। कहते तो हो गए ना भाई बड़ी जिंदगी गुजर गई इस मंडी च कम करदे हां, कभी एदां दा ताजर नहीं नजर आयो, इन्ना खूबसूरत जवान, इन्ना हुस्नो जमाल दा पैकर, ये पहली बार ही इदां दी शख्सियत नजर आती है। उन्हें मंडी वालियां नूं कौन दसे कि इदां दा कायनात च ते रब ने दूसरा पैदा ही नहीं ना कीता, तुसीं कित्थों देखना सी। माल विकना शुरू हो जाता बाकी अजाज नजरें विच तेरे ते जड़ा आवे ओ विक जावे ते पेशानी ते चमे कुनुरानी विच नैना कजल सुहा अवे ते डरदी बिजली चमकना मारे ते जो मथे तूणी पावे ते जे लावे हथ फुलानो हथ नाल फुलां रले जा अवे ते जे ओ खोले वाले जुल्फां दे अते राही पुल जावे आज़मी ना सोना माही ते सानू किधरे नजर ना आवे फरोख्त हो गया और रस्ते च परेशानी भी कोई ना आई। इन्ना लंबा सफर कई जानवरों नूं मसले बन जाते सन मगर कोई टेंशन नहीं किसी तरह की, बड़े सुकून दे नाल। मैं सरा सारियां गल्लां नोट करदा वा, मक्के दा माल फरोख्त हो गया, मुल्के शाम दा माल खरीद लिया, चलो भाई तैयारी करो वापस, हुण काफला जल्दी जल्दी तैयार हो रहा वन, मक्के वाली सैड नूं मुल्के शाम तो सफ़र शुरू हो जाता वन, उस तरह ही मंजिल ब मंजिल सफ़र करद्या करद्या मक्के सैड नूं तुरे आ रहे ने। इधरों मुल्मोमिनीन खतीजतुल कुबरा एक ख्वाब देख दिया ने, ख्वाब दे अंदर की नज़र आंदा वा, आसमाना दा चन्न लै के मेरी झोली विच आ गया वा। बड़ा खूबसूरत ख्वाब, बड़ा दिल खुश हुंदा वा, अपना भाई वरका बिन अफल दे कोल जाके कहन लगियां भाई जी ख्वाब देखिया वा, जरा दी तबीर दसो। हजरत वरका बिन अफल जड़े सन उसले वडेरी उम्र दे अंदर पहुँच चुके सन, बिनाई खत्म हो चुकी है, जदों इन्नी बात हुंदी है क्या खतीजा तैनूं मुबारक होवे, अगर तेरा ख्वाब सच्चा वा इस ख्वाब दी तबीर है वा, आखरो जमान नबी दी बीवी ते खतीजा दो बार बेवा हो चुकी सन ते दुनिया की जिंदगी तो परेशान हो गई सन, मगर जो ख्वाब देखिया ना एक मंग फिर पैदा हो गई, फिर दिल च ख्याल है अच्छा अगर ये बात है तो फिर मैं शादी कर लवांगी, वरना दो बार बेवा होके इन्नियां परेशान हुई, इरादा यह कर लिया कि हुण शादी करनी नहीं।
इमाम अलंबिया अलैहि सलातु वस्सलाम काफिला लेके मक्के दे करीब आ गए। हजूर अलैहि सलातु वस्सलाम फरमांदे ने मैसरा जाओ एक ऊंट ते बैठ जावो, जाके मक्के वालियां नूं इतला दे दियो, अल्लाह ताला दे फजलो करम दे नाल असी खैर वफीयत नाल वापस आ गए हम। और अल्लाह दा खास करम ए होया वा, मुनाफा भी अगे नालों ज़्यादा होया वा, रस्ते दे अंदर परेशानी भी कोई नहीं आई। इन्हीं गल्लां करन तो बाद मैसरा जड़ा वा ऊंट ते बैंदा वा, अपना ऊंट दड़ांदा होया मक्के पहुँच जांदा वा। सैयदा हज़रत खदीजतुल कुबरा नाल मुलाकात होंदी है। बीबी जी मुबारक होवे, अल्लाह दी मेहरबानी होई आ, असी खैर वफीयत दे नाल मुल्के शाम तो तजारत करके वापस आ गए हां। अनकरीम मोहम्मद भी करीब पहुँच चुके ने, वह भी पहुँचने वाले ने। खदीजा नूं बहुत खुशी हुई जदों टाइम आया ना, तो खदीजा अपने उतले चबारे ते बैठ गई मकान ते छत ते, अपनियां सहेलियां नूं नाल बा लिया। उस पासे तवज्जो कर ली जिस पासों काफला आना सी। जदों हजूर सामने नज़र आए ना, तो खदीजा उन्होंने दिखांदियां ने, देखो बई कैसा काफला खूबसूरत लगता। असल जिहड़ी बात सी ना, वह तो हुण कुदरत नूं जो मंजूर सी अगे उन्होंने शादी नूं जो तकमील होण वाली सी, असल निशानदेही तो वह करना चाहुंदियां सन। तो सहेलियां कहंदियां ने, खदीजा मुहम्मद है ही बड़ी बरकत वाला, इहदी शख्सियत भी आला वा। देखो ना, लोग इहनूं सादक ते अमीन कहंदे आ, इन्ना शरीफ बच्चा साडे खानदान च मक्के च कोई नज़र नहीं आंदा। हुण खदीजा दे दिल की मर्जी, अगर जल्दी जल्दी टाइम आवे मैं मुहम्मद की बीवी बन जावां। काफला मक्के आया, मक्के की सारी गलबात सामने रखी गई, तजारत का तरीकेकार दस्या गया, मुनाफा अगे नालों ज़्यादा। खदीजा इन्नी खुश हुईयां कि उन्हां लोगां नालों ज़्यादा मुनाफा मुहम्मद नूं दे दिता, बल्कि एक ऊंट दे दिता। तुहाडी वजह तो अल्लाह ने इन्नी बरकत दिती, इन्ना मुनाफा होया वा। और इस तो बाद फौरी पैगाम देने शुरू कर दिते, किस तरीके नाल बात चले, मेरी शादी हो जाए, मेरा निकाह हो जाए। खदीजा दी सहेलिया जिहदा नाम नफीसा, नफीसा जाओ मुहम्मद नाल बात करके आओ, मैं उहदे नाल शादी करना चाहनी हाँ। नफीसा कहती है, कोई नहीं तुसीं घबराओ ना, मैं हुणे जानी हाँ। इमाम अलंबिया दी बारगाह दे अंदर जाके अर्ज कर दियां ने, नफीसा मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुसी शादी क्यों नहीं कर लेंदे। इमाम अलंबिया फरमाया, भाई गल शादी वास्ते खर्चे दी जरूरत आ, ते मेरे कोल अजे खर्चा कोई नहीं, मेरे कोल अजे माल कोई नहीं, लिहाजा शादी का तो सोचा भी नहीं जा सकदा। कहण लगी नफीसा, ए मुहम्मद तुसी हाँ करो, मैं रिश्ता ऐसा तलाश कर लवांगी जिहड़ी मालदार औरत होवेगी। दुनिया के अंदर अल्लाह ने उन्होंने हर खूबी दे नाल नवाजिया होया वा, बस त्याडे हाँ की जरूरत आ, माल की जरूरत कोई नहीं। पुछया कौन, आख्या उहदा नां खदीजतुल कुबरा वा, मक्के दी मलका वा। तुहानूं पता वा अल्लाह ने किन्नियां खूबियां अता कीतियां ने, हुस्नो जमाल अल्लाह ने अता कीता होया वा, माल इन्ना वा, सारा माल मक्के दा एक पलड़े विच पा दिता जावे, खदीजा दे माल दा पलड़ा फिर भी भारी होवेगा। हजूर ने फरमाया, अच्छा मैं अपने खानदान नाल गल कर लां। अपने खानदान नाल बात की, उन्हें कहा भी सानू और की चाहिए, अगर खदीजा जैसी औरत मुहम्मद ना शादी कर ले तो सानू और की चाहिए। मगर यह बात तुसी उन्होंने क्लीयर कर दियो कि साढ़े को जारी तौर पर माल नहीं, खदीजा तेरे मुकाबले का हैगा। सही रहा, खदीजा ने फरमाया, मैनू माल की जरूरत भी नहीं, माल तो अल्लाह ने मैं पहले ही बेतहाशा दिता होया वो, मैनू तो मुहम्मद जैसे शौहर की जरूरत आ। ठीक है जी, रिश्ता तय हो गया, माल की परेशानी तुसी नहीं लेनी। इस्लाम के अंदर दो शख्सियत ने जिन्हों ने अपना सारा माल इस्लाम वास्ते खर्च किया वा, एक बीबी खदीजा, दूसरा अबू बकर सिद्दीक, जिन्हों के मतलब इमाम अलंबिया ने फरमाया, जिन्ना इन्होंने माल ने मैं फायदा दिता है ना, इन्हों किसी ने फायदा दिता ही नहीं।
मुकसर यह है कि चंद लोग उधरों आए, चंद उधरों आए। खतीजा कुतुल कुबरा दे नाल हजूर की शादी हो गई, खतीजा मुस्तफा की बीवी बन गई, इमाम अलंबिया के घर आ गई। और एक मामूली रिश्ता नहीं, अल्लाह कहता वा वा अजवा जो हो उम्मा हा तो हम नबिया दियाँ बीवियाँ मोमना दियाँ मावा ने। और अल्लाह के फैसले देखो, इमाम अलंबिया की उस वे उम्र मुबारक सी 25 साल, तो खूबसूरत जवान। और सईदा की उम्र किन्नी है 40 साल, तो दो दफा दी बेवा। ये अल्लाह के फैसले ने, तकदीर आ। कहते हैं कि रिश्ते आसमाना ते बनते हैं, ये अंदर कोई शक नहीं है। और फिर रसूल अल्लाह ने फरमाया कि मैं जिद ना रिश्ता किया है ना, अल्लाह की मर्जी नाल कीता वा। जे किसी को रिश्ता लिया तद भी अल्लाह की मर्जी नाल, जे बच्चियां दे कीते ने तो तद भी अल्लाह की मर्जी दे नाल। सईदा मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर आ गई, बल्कि सईदा का अपना मकान बड़ा आलीशान सी। लोगों ने कहना शुरू कर दिता कि मुहम्मद ने खतीजा नाल शादी इस वजह तो की थी कि माल आ जाएगा, माल की वजह तो शादी की अपनी तो बड़ी उम्र के नाल। सईदा खतीजा तुल कुबरा जो इस गल का पता लगा ना, मक्के के अंदर ऐलान फरमा दिता, लोगो सुन लवो, ये जिन्ना मेरा माल आ ना ये मेरा नहीं, ये मेरे मुहम्मद का वा। अज तो बाद मलका मैं नहीं, मुहम्मद मक्के का मलका वा। यानी अमीर तरीन इंसान अगर गिनना वा तो इधर तवज्जो जानी चाहिए है, मेरे वाल तवज्जो, मैं हर शायद इन्होंने कदम से कुर्बान कर दी है, मैं मुहम्मद चाहिए सी, अल्लाह ने अता कर दिता वा। इमाम अलंबिया इन्नी उम्र के फर्क नाल भी कभी इस गल नूं महसूस नहीं सी होण दिता कि मेरी उम्र थोड़ी है तो बीवी की उम्र बोलो ज़्यादा। मतलब साढ़े माशरे के अंदर कई बुराइया ने जिन्हां विचों एक ये भी है कि अगर बच्ची की उम्र 2-4 साल लड़के ना ज़्यादा हो जाए तो ये भी लोग टेंशन लेंदे ने, लेंदे है कि नहीं। मगर रसूल अल्लाह ने कोई टेंशन नहीं ली, दो दफा बेवा, उम्र 15 साल ज्यादा, मगर फिर भी महसूस नहीं किया। बल्कि उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीका कहंदिया ने कि मैनू कई हरा जेन चाणा भाई, खतीजा नू फौत होया भी 2-3 साल हो गए ने, हजूर अज भी उन्हों का नाल लेंदे ने, तखां च आंसू आ जाते ने, परेशान हो जाते ने। अच्छा एक बड़ी साढ़े माशरे के अंदर एक होर बड़ी अजीब गल आ, किसी बंदे की बीवी फौत हो जाए तो वह अगर रो पवे ना तो लोग परेशान होंगे ने, बोलो वेखो जी इन्ना ही इदा का वा कि बीवी नू रोन दिया। पर पागल दे बचो, जिस बंदे दे 30 साल 40 साल अपनी बीवी नाल गुजरे ने मुहब्बत दे नाल, उहदी जुदाई ते उन्हूं परेशान होना चाहिए कि नहीं, बोलो जरा। एक किदां दी गल कर देंदे ने, वेखो जी बीवी फौत हुई तो रोवे, भाई रोवे क्यों ना, जे तो 40 साल कट्ठे गुजरे ने, 35 साल कट्ठे गुजरे ने, तो गुजरे भी मुहब्बत दे नाल होण, प्यार दे नाल। इदां दा जदों साथी बिछड़ेगा तो फिर परेशानी आनी है कि नहीं, जरूर आनी है। उम्मुल मोमिनीन सईदा खतीजा तुल कुबरा फिर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर जरूरत का ख्याल कर दिया सन। इमाम अलंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम गारे हरा दे अंदर चले जाते ने, उस जगह ते अल्लाह की इबादत करते ने, वापस घर आते ने। खतीजा फिर कुछ माल तैयार कर दियां ने, खाना तैयार कर दियां, खाण वास्ते चीज़ां तैयार कर दियां ने। गुलाम नूं फरमांदियां ने जाओ मुहम्मद दे नाल गारे हरा तक चले जावो। उस तनहाई दे अंदर अल्लाह दे महबूब बैठ के अल्लाह का जिक्र करते सन, अल्लाह की इबादत करते सन। अचानक जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम उस गारे हरा दे अंदर नाजल हो जाते ने, आन के जिब्रील मुस्तफा दे नाल हम कलाम हुंदे ने, रसूल अल्लाह नूं सीने दे नाल लांदे ने, ते कहंदे कि ने इकराम। इमाम अलंबिया उहदे वल तवज्जो नहीं करदे, जिब्रील फिर कहंदा वा इकराम, रसूल अल्लाह फिर तवज्जो नहीं करदे। 3 वरा यह गल कहन तो बाद हजूर अगो कहंदे कि ने मा आना बेकारियन, मैं नहीं पढ़दा, मैं नहीं पढ़दा। वह कहता पढ़ो, आ फरमाते ने मैं नहीं पढ़दा। हूँ सोचण वाली बात है, लफ़त ओ ने जेड़े पिछे पिछे कहने ने, ते कहण विच हर्ज की आ। ये गल नूं जरा समझो भाई, एक छोटा जिहा बच्चा भी होवे ना, उहनूं कहीए पढ़,
तो पढ़ लेगा कि नहीं बोलो। रसूल अल्लाह जहीन तरीन इंसान हो, जबरील कहता पढ़ इकरा बिस्मे रब्बे कल्लज़ी खलक, यूं क्या ना अपने रब के नाँ से पढ़ते मुस्तफा ने पढ़ना शुरू कर दिता। पहले तक की फरमाते से माँ आना बेकार, ये मैं नहीं पढ़ता। इतने कई लोग पता की क्या क्या कि मैनू नहीं पढ़ना आता, मैं नहीं पढ़ सकता। भाई सोचने वाली गल है, लफ तो ने जो पिछे पिछे कहने हैं, फिर यह कहने की कि जरूरत है कि मैं नहीं पढ़ सकता, मैनू नहीं आता। ये बात सिरे तो गलत हो। मुस्तफा ने फरमाया जबरील पढ़ांगा तो अपने रब के नाँ पर पढ़ांगा। जो तो क्या ना अपने रब के नाँ पर पढ़ तो हजूर ने पढ़ना शुरू कर दिता। गारे हरा दे अंदर पहली वही नाजल होंगी है, रबुल आलमीन दे महबूब घर आते हैं, मगर हालत बड़ी अजीब आंद, पसीना आया हुआ बंद। फरमाया खतीजा मैनू चादर दे दौ, मैनू सर्दी महसूस होंगी है, पता नहीं की हो जाएगा। उम्मुल मोमिनीन करीम बैठ जांदियां ने, चादर दे दिंदियां ने, ए मोहम्मद घबराओ ना, परेशान ना होव, तुसी यतीमां दा ख्याल करदे हो, तुसी बेवा दे हकूक अदा करदे हो, किसे नाल जुल्म नहीं कर दें, किसे ना ज्याती नहीं कर दे, अल्लाह त्याड़ी खोदा फाजत फरमावेगा। खतीजा दलासे दे रही ने हजूर नू, हजूर घबराओ ना, कुछ नहीं होएगा, अल्लाह तेरी जिंदगी की हिफाजत खुद करेगा। अच्छा कई लोग कहते ने फिर हजूर परेशान क्यों होए, पसीना आया, घबराहट महसूस हुई। सुनो अल्लाह का कुरान की कहता वा। अल्लाह ताला फरमांदा कि अगर इस समय कुरान नू पहाड़ा ते नाजल करदा ना, पहाड़ भी यदि खशियत दी वजह तो रेजा रेजा हो जांदा। वलौ अनज़लना हाज़ल कुरान आला जबल लरईतहु खाशियन मुतसद्दियन मिन खशियतिल्लाह। अल्लाह फरमांदा वा अगर मेरा ये कुरान पहाड़ा ते नाजल हुंदा, पहाड़ जड़े बड़े मजबूत नजर आंदे ने, एदी खुशियत दी वजह तों रेजा रेजा हो जांदे। ओ अल्लाह दा कुरान कलबे मुस्तफा ते नाजल हो रहा वा, उहदा असर ते जारी तौर ते होना ही सी। उसे वेले ही खतीजा मुहम्मद नूं नाल लिया, अपने चाचाजाद भाई वरका बिन नवाफल दे कोल लै गई। कहन लगियां मेरे भाई ए जरा मुहम्मद की बात तो सुनो, ये हुण बुढ़ापे के अंदर जा चुके सन, बिनाई खत्म हो चुकी सी, बस एवें सांस पूरे कर रहे सन, सुनाओ की गल हुई है। मुहम्मद परेशान क्यों होए हो, की गल खैर? इमाम उल अंबिया ने जिहड़ी पहली वही की कफीयत सी बयान की, ये हुण सुनदे ने सीधे होके बैठ गए। कहन लगे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लगता वा कि वह फरिश्ता तेरे को आया वा, जो मूसा अलैहि सलाम को आया सी, ईसा अलैहि सलाम दे को आया सी। मैं नज़र आ रहा अन करीब एक कौम तेरे खिलाफ हो जाएगी, तैनु इस इलाके छड़ना पड़ेगा। मुहम्मद कहते ने मैं भाई मेरे लोग खिलाफ क्यों होंगे, लोग तो मेरी तारीफ करते ने, मैं सादक अमीन कहते ने, मेरे तो कोई परेशान नहीं है, मैनू क्यों लोग इतों कट देंगे। वरका बिन नौफल कहता जिहड़ा पैगाम तुसी लोगों नू देना है ना, इस पैगाम नू कदी भी लोगों ने कबूल किया नहीं। जिस भी बंदे ने पैगाम दिता लोग उन्होंने खिलाफ हो गए ने, हत्ता कि उन्होंने जान के दुश्मन तक हो गए ने। काश मैं उस जवान हुंदा, तुहाडा साथ दिंदा, तुहाडे नाल लग के खलोंदा, तुसी परेशान न होवो। वो जिहड़ा पैगाम अल्लाह का आखिरी सी जे दुनिया ते आने वाला सी, वो तुहाडी तरफ मुंतकिल हो चुकिया वा। मुसलमानो सईदा खतीजातुल कुबरा रजी अल्लाह ताला ना, ये नबी दी बीवी आ जिन्हें रसूल अल्लाह नू हर तरह ही खुश रखिया, हर तरह ही दलासे दिते ने। हत्ता के इमाम उल अंबिया ने फरमाया लोगों, लोगों ने मैनू परेशान किया वा, लोगों ने मेरे अगे दरवाजे बंद कर ले ने। खतीजा उन्हें जिन्हें सब तो पहले मेरा कलमा पढ़िया वा, मेरा हम सफर होने का ऐलान किया वा, मेरी आवाज़ से लब्बैक आख्या वा,
लोगों ने अपना माल रोक लिया। खतीजा ने अपने दरवाजे जड़े सन मेरे वास्ते खोल दिते, अपना माल मेरे कदमों से ढेर कर दिता। काश खतीजा तेनू अल्लाह ने जड़ा मुकाम अता किया है। जबरील आए ने, उन्होंने अर्ज की या रसूल अल्लाह, जन्नत अल्लाह ने कि ऐसा महल अता की बनाया वा जड़ा सईदा खतीजा तुल कुबरा वास्ते होगा, जिदे अंदर कोई शोर शराबा नहीं होएगा, बड़ी सुकून के नाल तेरी बीवी खतीजा उस जगह पर रहनगियां। इमाम उल अंबिया ने फरमाया, अगर अल्लाह ने मैनू औलाद दिती है तो वह भी खतीजा तुल कुबरा वालों ही, दो बेटे और चार बेटियां। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन घर बैठे हुए ने, खतीजा के विसाल तो बाद सईदा खतीजा तुल कुबरा की भैन हजरत हाला, तैनू पता ना अक्सर भैन भाइयों की आवाज़ा मिलदिया होंदिया ने, शक्लों शबाहत भी तकरीब मिलती होंगी है। हाला आण के आवाज देंदिया ने, मिलने वास्ते आईया ने खतीजा तुल कुबरा दे नाल, मुलाकात करने वास्ते आईया, आवाज बिल्कुल खतीजा तुल कुबरा दे नाल मिलती है। इमाम उल अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम उन्हां दी आवाज़ सुन तो फौरी फरमाया, मैनू इंज लगता वा जिवें खतीजा दोबारा वापस आ गई आ। ऐसा कहंदियां ने, मैं फिर एक गल आका, वेखो अल्लाह ने तैनू कैसे खूबसूरत बीवियां दित्तियां ने, इशारा अपनी तरफ, कुवारी बीवी अल्लाह ने अता की है। तो हजूर ने फरमाया, शाह खतीजा अल्लाह ने जोड़ा मुकाम अता किया किसी के हिस्से नहीं आया। तो मुस्तफा के नाल 25 साल इन्हों की जिंदगी गुजरी, मुकसद वक्त के अंदर चंद गल्लां कीतियां ने। रसूल अल्लाह ने इस दौर को कभी भी भुलाया नहीं, बल्कि हजूर अलैहि सलातो सलाम अगर कोई जानवर भी ज़िबा करते सन ना, तो उस गोशे के हिस्से बनाने, तो कुछ हिस्से उन्होंने घर च भी भेजने जिधर खतीजा दी सहेलियां रहिंदियां होंदियां सी। फरमाया कि जो खतीजा हयात सड़ना तो बीबियां चल के मिलने वास्ते आंदियां होंदियां सी। कोई गल नहीं, अगर खतीजा दुनिया तो चली गई आ तो मैं उन्होंने शौहर मौजूद हाँ, मैं वो रिश्ता खत्म करना नहीं। इंशाल्लाह ताला फिर अगले किसी मौके के बाद मजीद करांगे। दुआई कर अल्लाह ताला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अहले बैत की सच्ची और पक्की मोहब्बत अता फरमाए। आमीन व मा अलैना।